आज मैं लेकर आ गया हूँ आपके लिए अनबॉक्सिंग। इस बार जो अनबॉक्सिंग होने वाली है एक बहुत ही बेहतरीन चार्जर की होने वाली है, जो कि 2.4 एम्पेयर में आता है। बिल्कुल ही नया ब्रांड है, पिंगलो। पिंगलो कंपनी का है, जैसे कि ऊपर देख सकते हैं पिंगलो लिखा हुआ। पिंगलो कंपनी के जो है मोबाइल के प्रोटेक्शन एक स्क्रीन गार्ड आते हैं, ज़्यादातर इनके स्क्रीन गार्ड है। टेम्पर्ड ग्लास वगैरह जो है, बफ गार्ड है, या फिर आपका कहते हैं ड्रिंक गार्ड वगैरह, इस टाइप से गार्ड आते हैं। बट इन्होंने मोबाइल एक्सेसरीज में भी कदम रखा है, तो इनके जो चार्जर वगैरह हैंड फ्री वगैरह भी आने लगे, शुरू हो गई है। चार्जर की बात करें तो यहाँ पे लिखा हुआ क्विक चार्ज, यहाँ पे आपको दिख जाएगा क्विक चार्जिंग लिखा हुआ है। ठीक है, यहाँ पे आपको क्विक चार्जिंग दिख जाएगा। ये रहा पिंगलो मोबाइल 2.4 एम्पेयर आउटपुट है चार्जर, जो कि मल्टीपल प्रोटेक्शन है। टू पोर्ट्स में होने वाला है। जो मॉडल नंबर की बात की जाए PG07 होने वाला है। USB आइडेंटिफाई और ऑटोमेटिकल है। मेड फॉर iOS एंड्रॉयड दोनों के लिए, आईफोन और एंड्रॉयड दोनों के लिए है। बाकी चीज़ों की बात की जाए तो क्विक चार्जिंग को सपोर्ट करता है। चलिए यहाँ पे देखते हैं पिंगलो। ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है द मोस्ट पावरफुल 2 USB एड एडवांस क्विक चार्ज सपोर्ट करता है मोबाइल चार्जर। बाकी चीज़ें जो है इसके यहाँ पे मेंशन है, पढ़ सकते हैं। ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन है, अंडर वोल्टेज प्रोटेक्शन है, ओवर करंट प्रोटेक्शन है, शॉर्ट सर्किट प्रोटेक्शन है, 80% फास्टर चार्जिंग है, ओवर टेम्परेचर प्रोटेक्शन है। बाकी प्रोडक्ट की डिटेल यहाँ पे मेंशन है, जो भी आप पढ़ना चाहे तो आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। और जो इनकी वेबसाइट है पिंगलो की, यहाँ पे दे रखी है। ईमेल आईडी भी दे रखा है pinglode.online.com। ईमेल आईडी वगैरह सब कुछ मेंशन है। वहाँ पे जाके और ज़्यादा डिटेल जाननी हो तो आप यहाँ पे ये चीज़ें जाके देख सकते हैं, जान सकते हैं। ठीक है, तो समय न गंवाते हुए जल्दी से चार्जर को अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते हैं हमें क्या क्या मिलता है डब्बे में। हमें मिलती है डाटा केबल, और ये चार्जर की हमें पैकिंग मिलती है। डाटा केबल की बात करें तो डाटा केबल माइक्रो USB होने वाला है, देख सकते हैं जो स्टेप से हैं। और चार्जर इसमें पैक है, तो चार्जर निकाल के देखते हैं किस टाइप से होने वाला है। चार्जर कुछ स्टेप से होने वाला है, स्टाइलिश डिज़ाइन है। यहाँ पे लिखा हुआ पिंगलो, जैसे पढ़ सकते हैं आप, पिंगलो रजिस्टर्ड है। ठीक है, और जो बात की जाए इसके चार्जर की तो देखिए यहाँ पे डबल सॉकेट दे रखे हैं, फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है डबल सॉकेट में। जो इसकी बिल्ड क्वालिटी की डिज़ाइन की बात की जाए तो डिज़ाइन देखिए कितना बढ़िया दे रखा है। ब्लैक सी पट्टी है, वाइट सा स्टेप्स है इसमें, और भी डिटेल यहाँ पे मेंशन है जो भी देखना चाहते हैं। जो इसमें लिखा हुआ आउटपुट 2.4 एम्पेयर 12 वोल्ट का होने वाला है। ये डेटा वगैरह डाला हुआ है। सबसे बड़ी बात है मेड इन इंडिया है, तो ये काफ़ी अच्छी बात होने वाली है। और जो इसका डिज़ाइन है काफ़ी ज़्यादा यूनिक है, काफ़ी ज़्यादा लेटेस्ट डिज़ाइन है, देखने में बहुत बढ़िया है, क्वालिटी वाइज भी बहुत बढ़िया है। अगर आप इसमें चार्जिंग करते हैं तो फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है क्वालकॉम को, तो फटाफट चार्जिंग होगा। मैंने इसमें चार्ज करके देखा, चार्जिंग काफ़ी बढ़िया है, इम्प्रेसिव चार्जिंग है। मैं इतना नहीं कहूँगा बिल्कुल ऑसम है, बट इम्प्रेसिव है। ऐसा है कि आपको इस रेट में जो मिल रहा है इसमें बहुत अच्छा है, बहुत बढ़िया है। तो ये कुछ इसकी चार्जिंग की है। ये अडोप्टर काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है, काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है, इतना ज़्यादा हैवी नहीं है। बट इसकी एक डिसएडवांटेज ये है कि इसमें लाइट नहीं दे रखा। अगर आप प्लग इन करते हैं तो इसमें लाइट नहीं जलती। इससे ये पता नहीं चलता कि ये चार्जर चल रहा है कि नहीं चल रहा है, क्योंकि लाइट जलना चाहिए, बट इसमें ये चीज़ नहीं होती। सेकेंड चीज़ में जो डाटा केबल दे रखी है उसकी बात करें तो कैसी है, किस टाइप से हमें मिलती है, तो कुछ इस टाइप से रहेगी। माइक्रो USB डाटा केबल है। बाकी इनके और भी चार्जर आते हैं, टाइप C भी मिल जाएगा आपको इसमें, आईफोन के भी मिल जाएंगे। तो कुछ इस टाइप से होने वाला है, माइक्रो USB वाला देख सकते हैं ये। ठीक है, डाटा केबल कुछ खास दिखने में लगती नहीं है, बट ठीक ठाक है, डिसेंट है। इस रेट में मिल रही है तो बहुत बढ़िया है। ये माइक्रो है, देख सकते हैं। बट हाँ, लेंथ ही है 1 मीटर के आसपास का है, तो लेंथ इसका काफ़ी बढ़िया है, वाइड है। इतना लोकल भी नहीं है, बट है, मजबूत है। ये जल्दी टूटेगा भी नहीं, मजबूती भी इसमें अच्छी है। PVC जो यूज की गई है काफ़ी बढ़िया है, प्योर कॉपर में आती है, तो ये अच्छी बात है। प्योर कॉपर है तो चार्जिंग फास्ट करेगी। ड्यूरेबल है ओवरऑल ये प्रोडक्ट, यहाँ से बैंड होके टूटने के चांसेस नहीं रहते, जल्दी बैंड नहीं होती। देखिए यहाँ सिंबल दे रखा है फास्ट चार्जिंग का, जहाँ पे भी ये सिंबल होता है इसका मतलब यही होता है कि वो फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है। ठीक है, तो ये फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है। मैंने चार्ज करके देखा अपना फ़ोन। ठीक है,
अपने फ़ोन चार्ज करे थे। मेरा खैर फास्ट चार्जिंग सपोर्ट नहीं करता, बट वो 1 मिनट में 1% के आसपास इससे बढ़ रहा था। बट जिसका फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है उसका फ़ोन आधे घंटे 45 मिनट में फुल चार्ज हो जाएगा। तो ये उनके लिए है जिनका फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है, उनके लिए बहुत बढ़िया ये होने वाला है। अगर आपको नीड है एक बहुत बढ़िया चार्जर की तो आप इसे ले सकते हैं। हालांकि ये नया ब्रांड है, मार्केट में इतना ट्रस्टेबल नहीं है नए ब्रांड होने के कारण, बट जब तक आप यूज़ नहीं करेंगे, लेंगे नहीं, कैसे आपको पता चलेगी कि चीज़ कैसी है और कैसी नहीं। अगर आपको टेस्ट करना है तो आप ले सकते हैं। इसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन का वहाँ ऑनलाइन में डाल दूँगा। जो भी अमेजोन फ्लिपकार्ट का आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, चेक करिए। मैंने तो लोकल मार्केट से लिया, ऑनलाइन देखता हूँ बिक रही है कि नहीं बिक रही। आप लोकल मार्केट में ट्राई कर सकते हैं। पिंगलो नाम है, मॉडल नंबर वगैरह सब कुछ आपको मैंने बता दिया है। वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा दोस्तों। फर्स्ट टाइम इस चैनल पे आए तो चैनल सब्सक्राइब करके जाइएगा, क्योंकि इस टाइप से बहुत सारा नॉलेजेबल वीडियो मेरे चैनल पे आते रहते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।